गाइस, आज चिकन बनना वाला है। दही दे के चिकन, हल्दी पाउडर, नमक, दही और क्या मिर्ची पाउडर वाला है। पूरी, नान पूरी, खट्टा दही, तेल, नमक डाले हैं। ये देखिए तेल गरम हो रहा है और अभी जाएगा प्याज। प्याज को फ्राई करेंगे, लाल लाल करेंगे। उसके बाद चिकन डालेंगे, आलू डालेंगे, अदरक का पेस्ट और लहसुन का पेस्ट, मिर्ची। ये देखिए गाइस, नान पूरी बन रहा है। कितना सुंदर नान पूरी बना, देखिए नान पूरी और चिकन, लाल लाल चिकन खाएंगे और मज़ा लेंगे। आप लोग भी बनाइए और खाइए।